इस्लामाबाद में अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर फाउंडेशन के तहत सैलाब ज़दा इलाकों में मेडिकल कैंप्स का सिलसिला जारी है। कालाम के इलाका लाई कोट में मेडिकल कैंप लगाया गया, जिसमें सैकड़ों सैलाब से मुतासरा मर्द, ख़वातीन और बच्चों का चेकअप किया गया। डॉक्टर गुलाम साबिर ने मरीजों का चेकअप किया। इस मौका पर कालाम के कोऑर्डिनेटर अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर फाउंडेशन साहबजादा अब्दुल वाहिद खान ने बताया कि KPK के कोऑर्डिनेटर पीर सैयद इब्रारुद्दीन सिद्दीकी की ख़ुसूसी काविशों से सैलाब से मुतासरा इलाकों में मेडिकल की सहूलत पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। कैंप पर अहल इलाका के मुअज़्ज़िज़ीन की भी भारी तादाद मौजूद थी और पाक फौज के जवानों ने भी कैंप का दौरा किया और अल-मुस्तफ़ा फाउंडेशन की सरगर्मियों को सराहा। अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर फाउंडेशन मुल्क भर में सैलाब मुतासिर की खिदमत में मसरूफ़ है। मुखय्यर हज़रात अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर फाउंडेशन के कारकुनान की मदद करें। सबके बाटे दुख